आज एक गाड़ी का पापड़ बनने वाला है क्योंकि उसने टूर पर्ची नहीं बनवाई थी। तो आगे ये चेक इन वाले रुके हुए हैं। अरे भाई इतनी सारी गाड़ियां आ रही हैं, कैसे चेक करेंगे? मगर चेक तो जरूर करना पड़ेगा। लगता है यही वो गाड़ी है। तो आने दो, आज मैं इसका पापड़े बना दूंगा। मगर पापड़े देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। देखो आज मैंने इसका पापड़े बना ही दिया।